बहुत ज्यादा गर्मी है बड़ी। ओ ये कौन आ रहा है? क्या हुआ भाई? आपको तो मैंने तो सही के पास भेजा था। गंजा कर दिया। किसने? कसाई ने। दोस्तों कसाई के पास सुहान है ना हमारा, उसने जो पकड़ रखा है, मैंने इसको 2 दिन से भेजा हुआ है जासूसी करने के लिए। कसाई का ठिकाना ढूंढ, उसका ठिकाना पता लग गया। दिखाओ क्या किया उसने। ओए आता उसने गंजा कर दिया बेचारे को। दोस्तों बेचारे को गंजा कर दिया। चलो कोई नहीं, हम आपका भी बदला लेंगे, सुभान का भी लेंगे। ये ऊर्जा सभी मैंने टांग को दम किया था, सभी कुछ बेहतर हुआ है इसलिए। हाथी जोर तू कैसे उठ गया यार? मैं कहीं नहीं लेके जा रहा, मैं कहीं भी नहीं लेके जा रहा। मैं नहीं जा रहा। मामू के दोस्त तो है, तेरे पास का नंबर नहीं है? नहीं नंबर तो नहीं है यार, एक तो इसके पास नंबर नहीं है और ये यहाँ पे मुझे ले आया, मुझे समझ नहीं इसकी।